हेलो एवरीवन आज मैं आम का कोचा लेकर आई हूँ गर्मियों के मौसम में आम का अचार या फिर आम का कोचा आम का कलौंजी किसी भी प्रकार का चीज़ बनाना हो तो बहुत ही मज़ा आता है बनाने में और ये आम का कोचा ऐसा होता है जो सालों साल चलता है और हर खाना में स्वाद बढ़ा देता है तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे कच्चा आम ले लिया है और इसे अच्छी तरह से धो लिया है धो लेने के बाद इसे अच्छी तरह से छिलका निकाल लेंगे तो आप पिलर की सहायता से निकाल लें या फिर कद्दूकस करने वाला जो होता है उसमें भी इस तरह से पिलर दिया हुआ रहता है तो आप इसमें अगर निकालते हैं तो इसमें ज़्यादा जल्दी निकल जाता है छिलका तो आपको जैसे भी पसंद हो उस तरह से आप छिलका निकालें तो हमारा आम में से सारा छिलका निकल चुका है तो सभी को मैंने निकाल लिया है तो इस तरह से आप भी इसे निकाल लें और अब इस आम को कद्दूकस करेंगे तो अगर आपके पास कद्दूकस करने का मशीन है तो आप इस तरह से आप कद्दूकस कर लें या फिर इसे कूट लें या फिर मिक्सी मशीन में थोड़ा थोड़ा टुकड़ा कर दें चॉप जैसा और उसे भी बना सकते हैं तो आप इस तरह से भी बना सकते हैं या फिर चॉपिंग में चॉप करके भी बना सकते हैं तो इस तरह से मैंने सारा आम का लच्छा बना लिया है यानी कद्दूकस कर लिया है और अब ये आम का जो बीज है मैं बताती हूँ इस आम का बीज को आप बिल्कुल न फेंके इसके अंदर से एक छोटा बीज निकलता है इसके अंदर से ये बीज निकलता है और इसे क्या करना है आपको धूप में सुखा लेना है अंदर वाले बीज को और धूप में सुखाने के बाद इसका पाउडर आप बना लें और पाउडर बनाने के बाद रात में एक एक चम्मच या फिर आधा आधा चम्मच अगर आप लेते हैं तो पेट का जितना भी कीटाणु है जो आपको मुश्किलें पैदा करती है उससे आपको राहत दिला सकता है आप इसे गूगल पे भी सर्च करके आप इसकी जानकारी ले सकते हैं तो इस तरह से आप बिल्कुल इसे कट करके भी जल्दी सुखाना चाहते हैं तो सुखा सकते हैं तो चलिए अब कूचा का बात किया जाए तो यहाँ पे मैंने एक बर्तन लिया है और उस बर्तन में सारे कूचा का जो आम का लच्छा हमने तैयार किया है उसमें से सारा पानी निचोड़ लेंगे सबसे पहले तो इस तरह से हाथ से दबाते हुए खूब सारा पानी निचोड़े जितना अधिक निकल पाएगा उतना आप निकालें और एक बर्तन में रखेंगे तो इस तरह से आपको निकाल लेना है ज़ोर से दबाते हुए तो मैंने यहाँ पे सभी आम का जो लच्छा है उसमें से पानी निकाल लिया है यानी निचोड़ लिया है और आप देख सकते हैं ये पानी आप इस पानी का कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो शिकंजी वग़ैरह बनाना चाहें या फिर कलौजी वगैरह में आप यूज़ कर सकते हैं तो चलिए यहाँ पे मैंने आम का लच्छा एक बर्तन में निकाल लिया है यानी कि एक परात में निकाल लिया है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच सेंधा नमक आप जो भी नमक खाते हैं वो नमक डालें और इसमें नमक अधिक मात्रा में डाला जाता है क्योंकि ये काफ़ी खट्टा होता है तो आप अधिक मात्रा में डालें और यहाँ पर मैंने डाला है हल्दी पाउडर लगभग एक चम्मच इसे अच्छी तरह से मिला देना है तो काफ़ी अच्छी तरह से इसे मिला देने के बाद इसे पतला लेयर बना देना है और धूप में सुखा देना है तो जितना अधिक आप लेयर बनाएंगे उतना बढ़िया से ये तैयार होगा और इसे चार से पाँच घंटा के लिए अच्छी धूप में आप सुखा दें तो मैंने इसे दो परात में सुखाया था तो धूप में सुखाने के बाद आप देख सकते हैं मैंने बिल्कुल अलग अलग इसे कर दिया था तो चार घंटे बाद का ये बिल्कुल तस्वीर है यानी कि वीडियो है आपके पास और अभी भी इसमें थोड़ा नमी है तो इस तरह से नमी इसमें होना चाहिए तो इसे दोनों परात से निकाल कर एक परात में रख रही हूँ और अब इसे करेंगे साइड और अब मसाले का तैयारी करते हैं तो यहाँ पे मैंने कुछ खरे मसाले लिए हैं जैसे कि सूखा लाल मिर्च तेजपत्र मेथी दाना यहाँ पे मैंने जीरा और काली मिर्च यानी कि गोलकी लिया है और यहाँ पे खरा धनिया सभी को मैंने अच्छी तरह से ले लिया है मिर्च का मात्रा आप अधिक रखें क्योंकि थोड़ा तीखा चटपटा अच्छा लगता है और अब यहाँ पे मैंने लिया है अजवाइन और मंगरेला जिसे काला सीट कहते हैं और यहाँ पे मैंने लिया है सौंफ तो खरा सौंफ मैंने लिया है तो सभी मसाले को इस तरह से आपको ले लेना है और लगभग मैंने यहाँ पे आधा आधा चम्मच लिया है और इस तरह से आपको ले लेना है सबसे पहले तैयारी कर लेना है तो इस मसाले को हम रोस्ट करेंगे और इसमें से अजवाइन और मंगरेला को नहीं करेंगे रोस्ट और सौंफ को करेंगे रोस्ट तो जो रोस्ट करेंगे यानी कि जो भूनेंगे उसे एक में मैंने डाल दिया है सभी को अजवाइन मंगरेला को बिल्कुल भूनना नहीं है आपको तो अब एक कढ़ाई को करेंगे गर्म और बिल्कुल सूखा यहाँ तेज तेजपत्र खरा साबुत लाल मिर्च आप अपने मात्रा अनुसार लें लाल मिर्च और थोड़ा सा भून लेना है तो थोड़ा सा एक मिनट भूनते हुए हो गया है उसके बाद यहाँ पे खरा यानी कि साबुत धनिया मैंने डाल दिया है एक चम्मच उसे भी मैंने भून लिया है सभी मसालों का मैंने मात्रा थोड़ा अधिक लिया है क्योंकि जब मिक्स करते हैं उस टाइम थोड़ा थोड़ा डालते जाते हैं और यहाँ पे मैंने काली मिर्च जीरा सौंफ मेथी को भी डाल दिया है और इसे खुशबू आने तक धीमी धीमी आंच पे भूनेंगे तेज आंच पे कभी भी ना भूनें तो ये हमारा भून चुका है अब गैस को करेंगे ऑफ और लगातार इसे चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई अभी गर्म होता है अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे तो ये हमारा ठंडा हो चुका है अब मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करेंगे और आप देख सकते हैं ये कितना बढ़िया सा भून चुका है यानी क्रिस्पी सा हो चुका है ये टूट रहा है पूरा तो इस तरह से आपका भी होना चाहिए अब इसे दर्दरा पीस लेंगे ज़्यादा आपको फाइन पाउडर नहीं बनाना है बारीक पाउडर नहीं बनाना है दर्दरा आपको बनाना है तभी आपका फ्लेवर बढ़िया आएगा और अब आपको अगर कूचा में देगी मिर्च डालना है तो बिल्कुल आप डाल सकते हैं मैं यहाँ पे देगी मिर्च का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ और अब यहाँ पे कूटा हुआ मसाला मैंने दो चम्मच डाल दिया है और साथ में यहाँ पे अजवाइन और मंगरेला भी डाल रही हूँ तो जब भी अजवाइन मंगरेला डालें तो हाथों से इस तरह से क्रश करते हुए डालें ताकि फ्लेवर बढ़िया से आ पाए तो अब मैं मंगरेला डाल रही हूँ और इसे भी अच्छी तरह से क्रश करते हुए यानी कि रब करते हुए डालूंगी और अब यहाँ पे मैंने डाला है आधा चम्मच से भी कम हींग डाला है यानी हींग का पाउडर तो अच्छी क्वालिटी का आप लें और यहाँ पे मैंने डाला है काला नमक आप ज़रूर काला नमक का इस्तेमाल करें इससे चटपटा सा स्वाद आता है ंग से खुशबू आता है तो आप ये सब का इस्तेमाल करें यहाँ पे मैंने सरसों का इस्तेमाल नहीं किया है तो आप ध्यान दीजिएगा मैंने कूचा में सरसों का इस्तेमाल नहीं किया है और मिक्स करने के बाद आपको नमक चेक कर लेना है तो यहाँ पे मैं थोड़ा और काला नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ आम अधिक मात्रा में खट्टा होता है तो, में है तो नमक अधिक मात्रा में लगता है तो मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हमारा पिसा हुआ दरदरा जो खरा मसाला था वो इतना बच चुका है तो आप इसे अन्य मसालों में यूज कर सकते हैं या फिर इस तरह से आप ऊंचा भी और भी बनाकर आप डाल लें आपको कम मेहनत होगा और यहाँ पे मैंने सरसों तेल को गर्म कर लिया है और उसके बाद ठंडा कर लिया है तो गर्म करने के बाद आपको ठंडा कर लेना है फिर इसमें डालना है अगर आप इसे गर्म करके नहीं डालते हैं तो आपको धूप में रखना होगा तो आप बिना गर्म किए हुए भी कच्चा सरसों तेल इसमें मिक्स कर सकते हैं पर वो आपको तीन से चार दिन तक वेट करना पड़ेगा धूप में रखने के बाद तो चलिए यहाँ पे थोड़ा थोड़ा मात्रा में करते हुए मैं तेल डालते जा रही हूँ और मिक्स करते जा रही हूँ तो मैंने अधिक तेल अभी नहीं डाला है और यहाँ पे मैंने लिया है शीशे का जार तो कांच का जार में आप रखें अचार को अधिक दिन तक चलेगा और ये ख़राब नहीं होता है या फिर आप मिट्टी के बर्तन में रख सकते हैं अगर आप प्लास्टिक के बर्तन में रखते हैं तो उसमें गंध आने लगती है तो कोशिश करिए कि आप कांच का बर्तन या फिर मिट्टी का बर्तन में रखने का ये पारंपरिक तरीका है अचार को काफ़ी दिन तक स्टोर करने का तो इस तरह से सारा अचार को शीशे के जार में मैंने रख दिया है और शीशे के जार को अच्छी तरह से आपको सुखा लेना है धूप में बिल्कुल पानी नहीं होना चाहिए और अच्छी तरह से अचार को यानी कि कूचा को रख देने के बाद फिर से मैं यहाँ पे दो करछी सरसों तेल डाल रही हूँ ताकि अच्छे से ये गल जाए और अचार बढ़िया सा पक जाए और ये ख़राब ना हो अगर आप कम तेल में बनाते हैं तो अचार जल्दी ख़राब होने का खतरा बना रहता है और आपको क्या करना है धूप में इसे रखना है और बीच बीच में इसे चम्मच से चलाते रहना है नीचे का अचार ऊपर करना है और ऊपर का अचार नीचे करना है तो इस तरह से आपको ढक्कन अच्छी तरह से बंद कर देना है और धूप में आपको रख देना है तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया सा इसमें तेल मिक्स हो चुका है इसे जितना अधिक आप धूप में रखेंगे उतना ही बढ़िया सा पकेगा और गलेगा और अच्छा स्वाद आएगा टेस्ट आएगा तो धूप में इसे जरूर रखें अगर आप इसे धूप में नहीं रखते हैं तो ये खराब हो जाएगा तो अधिक दिन रखने के लिए आपको धूप में जरूर रखना होगा और अब मैं इसे लेने का तरीका बताती हूँ तो तीन से चार दिन के बाद अगर आपका तैयार हो जाता है कूचा तो आपको गीले हाथ का इस्तेमाल नहीं करना है और गीले चम्मच का भी इस्तेमाल नहीं करना है अगर थोड़ा सा भी गीला रह गया तो आपका अचार ख़राब हो जाएगा तो इस बात का ख्याल रखें तो मेरी यह रेसिपी आपको कैसी लगी ज़रूर बताएं वीडियो पसंद है तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग फ्रेंड्स